जी तो फ्रेंड अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हैदर अली और एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। मेरा भाई इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कबूतर को जो खांसी लगती है। अक्सर कबूतर रात को या दिन को खर खर की आवाज़ सी निकालते हैं, तो उसका क्या इलाज है? उसके इलाज के लिए मेरा भाई मैं जो इस्तेमाल करवाता हूँ ये आप देख सकते हैं, ओफ्लेक्स। इसका जो साल्ट है, जो उसका फार्मूला है वो ओफ्लेक्सासिन है। ओफ्लेक्सासिन इसका साल्ट है। और इसको आपने करना क्या है, रात को 10 बजे या 11 बजे इस गोली का चौथा हिस्सा आपने ताज़ा पानी के साथ देना है। तो इंशाल्लाह एक दिन ही में उसको बिल्कुल खांसी से आराम आ जाएगा। नाक से पानी बहता भी होगा, वो भी खुश्क हो जाएगा, और खांसी भी आती होगी तो वो भी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगर आप ज़्यादा देना चाहते हैं तो 1 से 2 दिन या 3 दिन आप दे सकते हैं। ओफ्लेक्सासिन गोली का चौथा हिस्सा, रात को 10 बजे या 11 बजे ताज़ा पानी के साथ आपने देना है। ठंडा पानी नहीं लेना मेरा भाई आपने। इसके अलावा एक और खांसी का इलाज है, वो भी मैं आपको बताता हूँ, लेकिन वो पुराना है, वो ज़्यादा पुराना है। वो क्या करते थे पहले, जो उतना मेडिसिन नहीं था तो देसी फार्मूले लोग इस्तेमाल करवाते थे। तो मैं आपको बताता हूँ, ये मेरा भाई रुई है, सादा रुई, जो डॉक्टर इस्तेमाल करते हैं। आपने ये नहीं लेनी जो पुरानी रुई होती है, जो अक्सर बिस्तर में होती है, जो पुरानी रुई, वो लेके उसे आग की मदद से जला दें। वो जल के स्याह हो जाएगी। वो थोड़ी सी लेके आपने उसकी ऐसे गोली सी बना के कबूतर को दे देंगे, उससे भी बिल्कुल ये खांसी ठीक हो जाती है। 2 दिन या 3 दिन दे देंगे तो इंशाल्लाह उससे भी ठीक हो जाएगी। पुरानी रुई लेनी है, उसको आपने जलाना है। माचिस ले लें या लाइटर ले लें, किसी भी आग की मदद से इसे बिल्कुल जला के स्याह काला हो जाएगा, सुहास ही बन जाएगी। तो आपने इसे ये भी रात को देनी है। इसके ऊपर आपने कोई पानी वगैरह कुछ चीज़ नहीं देनी, वैसे ही आपने गले में गोली से बना के छोड़ देनी है, ठीक है। और एक और चीज़ मैं आपको बताऊं, अगर आप पुरानी रुई लेते हैं तो उसमें दूध की मलाई डालते हैं। दूध की मलाई और पुरानी रुई जलाकर साड़कर उसकी गोलियां बनाकर दें। जो कबूतर सोकड़े में है वो भी इंशाल्लाह उससे ठीक हो जाएगा। तो ये था मेरा भाई वीडियो। अगली वीडियो के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।